हेलो फ्रेंड्स, आज के नए वीडियो में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं एक वॉशिंग मशीन हम सर्विस करने आए हैं। सैमसंग का ये 7 केजी का सेमी ऑटोमेटिक मशीन है। इसकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा गंदा हो चुका है मशीन। कस्टमर का कहना है कि जब से मशीन लिया गया है एक बार भी इसकी सर्विस नहीं हुई है। अभी मैं इसको खोल के इसका पल्सेटर निकाल लिया हूँ। आप देख सकते हैं पल्सेटर की क्या हालत हो गई है। अगर आपके पास भी वॉशिंग मशीन है तो आप भी समय रहते उसकी सर्विस करा लीजिए, नहीं तो और ज़्यादा प्रॉब्लम उसमें आ सकता है। Thank you guys.